क्रिकेटर्स खेलते वक्त च्युइंगम इसलिए चबाते हैं क्योंकि च्युइंगम एक रिथमेटिक और बार बार होने वाली मूवमेंट होती है जो ब्रेन को ये सिग्नल देती है कि बॉडी किसी तुरंत खतरे में नहीं है। ये बात डॉक्टर अनिरुद्ध वसंत मोर बताते हैं। च्युइंगम मिल्ड स्ट्रेस और घबराहट को कम करता है क्योंकि ये पैरासिम्पैथिक नर्वस सिस्टम को एक्टिवेट करता है और कॉर्टिसोल यानी स्ट्रेस हार्मोन को नीचे लाता है। इसके साथ साथ च्युइंगम दिमाग तक खून का फ्लो बढ़ाता है जिससे फोकस, रिएक्शन टाइम, अलर्टनेस और वर्किंग मेमोरी इंप्रूव हो जाती है। डॉक्टर अनिरुद्ध वसंत ये भी बताते हैं कि अगर च्युइंगम देर तक चबाया जाए तो जबड़े में दर्द हो सकता है। सब्सक्राइब और फॉलो जरूर कीजिएगा। जय हिंद।